इस वीडियो के मकासद वालिदैन की रहनुमाई के लिए हर्फ लाम के नाम और उसकी आवाज़ से मुतारफ़ करवाना, हर्फ लाम के ज़ख़ीरा अल्फाज से मुतारफ़ करवाना, ज़ख़ीरा अल्फाज की शुरू की आवाज़ों पर गौर करना ताकि उनको पहचाना जा सके, हर्फ लाम की लिखाई दुरुस्त तरीके और बनावट से लिखना सीखना। आओ बच्चों, हम एक हर्फ का नाम और उसकी आवाज़ निकालना सीखते हैं। लाम ल, लाम ल, लाम ल, लाम ल, लाम ल, लाम ल। लाम से लौकी, ल औकी, ल औकी, ल औकी। लाम से लौकी। लाम से लकड़ी, ल अखड़ी, ल अखड़ी, ल अखड़ी। लाम से लकड़ी। लाम से लुमड़ी, ल उमड़ी, ल उमड़ी, ल उमड़ी। लाम से लुमड़ी। आओ बच्चों, लाम लिखना सीखते हैं। ल, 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 आओ बच्चों देखें ये आवाज़ कैसे निकालते हैं। ल, ल, ल।